Today I came out for birding with Himani. डिनर सर्व हो चुका है. वी आर इन नेचर्स नेस्ट गोवा और काफ़ी ज़्यादा लाइक फीस्ट है एकदम हमारे सामने. एंड पहले मैं आपको क्विकली बता देती हूँ व्हाट्स एवरीथिंग इज. सो ये है मूली की सब्जी विच इज़ आई एम गोइंग टू ट्राई फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम. एंड देन वी हैव दाल जो कि काफ़ी थोड़ी डिफरेंट लग रही है मुझे, टेस्ट करके बताएंगे. एंड देन वी हैव आलू करी, वी हैव स्टीम राइस, वी हैव ब्राउन राइस, लोकल वेजिटेबल जो कि फ्राइड है, इसका नाम जो है मैं अभी पूछूंगी, देन आई इंसर्टेड इन अ कैप्शन. एंड देन दिस इज़ अ ब्रेड, अ लोकल ब्रेड जिसको पौड़ी बोलते हैं. सो दिस इज दैट. एंड फर्स्ट थिंग फर्स्ट, आई एम गोइंग टू ट्राई समथिंग. ये ब्रेड ना लद्दाखी ब्रेड जैसी लग रही है थोड़ी सी, लाइक लद्दाख में भी इस तरीके की ब्रेड होती है. सो टेस्ट करके पता चलेगा. Cheers. Nice. मुझे लोकल और ऐसा खाना खाना काफी ज्यादा पसंद है. So I enjoy my dinner. You have a great day. Few inches later. Hi, my name is Will Stephen Saro. I am working as a naturalist here in Nature's Nest. My core area is in frogs and snakes basically. Now basically monsoon is the best time for herping. The activity what we have here is called beginner herping as well as advanced herping. So if you are a beginner, if you are new into frogs, snakes and also we have a separate activity for that where we give introduction on what are frogs, what are snakes, and we try to give you identification like features, characteristics and all to how you can basically identify all these things. That the forest looking for different kind of pit vipers and cobras and other snakes, frogs and all. So yeah. Okay, but aaj hame nahi dekhna hai snakes. Because I have phobia. But haan, dikh jayega to koi nahi. Theek hai, we'll manage. Okay. Deadly nahi rehta. Haan, just dikh bhi gaya to wo to yeah, we are on search of them. Like exactly. Obviously, aur nahi dikhe to kya hi matlab hai. Scientifically roosting mode. Hey everybody, so we are ready for night jungle safari. Obviously we are not going in core zone और हमारे साथ जो है वो specialist होने वाले हैं जो कि इसमें pro है. तो we are going on gypsy. तो मैं गौरी and person, I'll definitely like मिलाते हैं उनसे भी. Everybody, as I told you that we are going for night safari and along with me he's yeah, so he is going to be taking us for night safari. Yes. Where are we going exactly? So we are going in the buffers of Baghan Mahi Wildlife Sanctuary. Since we can't enter the sanctuary after 5:36, that's why we will be doing a safari in the buffer zones. Okay, so let's go. ओके सो और हम लोगों को माउंट डियर बोल के डियर बोल मिलता है, वो सबसे स्मॉल होता है, मतलब सबसे स्मॉलेस्ट डियर स्पीसीज वी गेट इन इंडिया. ओके देन देयर्स अ स्क्विरल नोन एज फ्लाइंग स्क्विरल, इंडियन जायंट फ्लाइंग स्क्विरल बोलते हैं हम लोग. और the next day. Chalo. Yep. So you guys can sit behind. Yeah. Isko piche run. Laga.
Hello and a very good morning everybody. So as I'm in Goa and I told you that this time I'm going to be experiencing something different or something different matlab काफी different क्योंकि गोवा में beaches के अलावा obviously आप लोगों ने mostly कुछ देखा नहीं होगा but this time हम experience कर रहे हैं wild life and today it's next day morning. Yesterday we came here. और आई एम हेयर विद नेचर्स नेस्ट गोवा. तो इट्स अ प्रॉपर्टी एंड दे प्लान एक्सपीरियंस बेस्ड एक्टिविटीज़ अराउंड वाइल्ड लाइफ, भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. सो यस, टुडे वी आर हेयर इन सह्याद्री और हमारे साथ है रीमा जो कि हमें बर्ड्स वॉचिंग के लिए लेकर आई है यहाँ पर. वेदर काफ़ी विंडी है तो बर्ड्स इतने ज़्यादा हमें दिख नहीं रहे हैं, बट स्टिल वी आर ट्राइंग अवर बेस्ट एंड रीमा इज़ ट्राइंग अवर बेस्ट. तो या हमें जो भी बर्ड्स दिखेंगे विल शो यू. हेलो, दिस इज रीमा, आई एम फ्रॉम नेचर्स नेस्ट एंड आई वर्क एज अ नेचुरलिस्ट. गोवा इज एक्चुअली गेटिंग इट्स नेम फॉर बर्डिंग, सो टुडे आई केम आउट फॉर बर्डिंग विथ हिमानी. वी आर इन सह्याद्री जो कि कोलम में है. It is also one of the nearest region near Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary. So, aaj weather bhi kafi pleasant hai. So, we'll see and try to get to know more about birds. Okay. It's about to fly, I guess. ये जो अभी आ रहा है ये किस आइडिया? ये आसपास कोई एनिमल होता है उस टाइम पे? नहीं होता. नहीं, उस टाइम पे तो नहीं होता. किस चीज का ये? जंगल फाउल. अच्छा, ग्रे जंगल फाउल मोस्ट ऑफ द सफारीज में इसके. हाँ हाँ, आता है. हाँ हाँ, काफी ये आवाज काफी आती है. How many bird spotted? Do you have count? eight, nine. Yeah, excluding the calls. Yes, uh-huh. 9-10 birds. ये काफी organic और खाने में इतने मीठे और इतने अच्छे लग रहे हैं. अभी bird watching के बाद we stopped here somewhere in the middle of this और हम ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, बट मेरा टमी थोड़ा सा अपसेट है. सो आई डिसाइडेड टू हैव फ्रूट. एक बनाना खा लेती हूँ, मैंने सोचा उससे ज़्यादा तो मुझे कुछ खाने का मन नहीं कर रहा है. ओके एवरीबॉडी, सो आफ्टर बर्ड वॉचिंग वी हैव कम हियर इन तांबी सुल्ला टेम्पल जो कि 13th सेंचुरी में बना हुआ टेम्पल है एंड इट्स वेरी ओल्ड एंड या वी कम हियर. अभी आपको अंदर लेकर चलते हैं टेम्पल में. इट्स महादेव का मंदिर, तो यू गाइस नो अभी अंदर जा रहे हैं मंदिर में. दिस वेरी ब्यूटीफुल वाटर स्ट्रीम एज वेल, लेट मी शो यू. तो रीमा विल ट्राई कि यहाँ पर भी कुछ बर्ड वॉचिंग हम कर सकें. yep. Oh, yeah. हाँ, तुमने नहीं देखा स्पाइडर का फोबिया है जिसको. गाइस, मेरे पीछे है तांबी सुल्ला टेम्पल जो कि महादेव का टेम्पल है और ये 13th सेंचुरी में बना हुआ मंदिर है. आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया गया है और अंदर इतना
पीसफुल लग रहा था ना, लाइक दर्शन किए, फूल चढ़ाए, बेल पत्ती चढ़ाई, काफ़ी अच्छा लगा। एंड मेरे पीछे से यहाँ से जो आप देख रहे हैं, दिस माउंटेन रेंजेस जो कि वेस्टर्न घाट्स है, ये मंदिर के सराउंडिंग काफ़ी अच्छा है, पुराना मंदिर है। आप एक एक इसके जो स्टोन्स वगैरह जो है आप उससे ही समझ सकते हैं, दिस इज़ लाइक वेरी ओल्ड काइंड ऑफ अ फीलिंग डेफिनेटली आती है इससे। और मुझे यहाँ दर्शन करके बहुत अच्छा लगा, लाइक दिल को काफ़ी सुकून मिला। गोवा ऐसा मैंने पहले आज तक नहीं देखा था, इससे पहले मैं 4 बारी गोवा आ चुकी हूँ, बट मैंने ऐसा गोवा नहीं देखा था। दिस टाइम आई एम विटनेसिंग समथिंग डिफरेंट, डिफरेंट पार्ट ऑफ गोवा, लाइक गोवा बियॉन्ड बीचेस मैं बोल सकती हूँ। अभी के लिए थोड़ा टाइम मंदिर में स्पेंड करते हैं। और हवा तो ओ माई गॉड, लाइक क्या हवा चल रही है। One hour later. So we are back in our cottage and गौरी जो है गलती से किसी और के कॉटेज में एंटर कर रही थी। यहाँ ऑल द टाइम इतनी अच्छी बर्ड्स की आवाज़ आते रहती है, इट्स लाइक कि बस बैठे रहो इनकी साउंड सुनते रहो। हाय, सो पीसफुल, लाइक अगर दिमाग में बहुत क्योटिक भी चल रहा है ना, तो यहाँ पे जो बर्ड्स की साउंड सुन के एकदम दिमाग शांत हो जा रहा है। हाँ, ओके। ऑल्सो अ लॉट ऑफ यू हैव बीन आस्किंग दैट हाउ मच दिस एक्सपीरियंस कॉस्ट इन नेचर्स नेस्ट गोवा, जहाँ पर मैं अभी रुकी हुई हूँ। सो दिस इज अ मड कॉटेज जहाँ पर एक स्पेशियस रूम है एंड दिस अटैच वॉशरूम, इट्स वेरी ह्यूज एंड इट्स लाइक इन द मिडल ऑफ जंगल। सो इसका जो पर नाइट कॉस्ट है that will cost you around 5900 something plus taxes. So इसमें जो है तीनों टाइम का मील including है, like breakfast, lunch and dinner. Also one thing including is आपको bird watching session जो है इसमें including मिलता है, so that's amazing. So if you are planning to come coming to Goa with your family or friends, तो I must say कि आपको एक या दो दिन के लिए यहाँ आना चाहिए, because it's middle in the jungle and near क्लोज टू भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो कि आपको गोवा का एक ऑफ बीट एक्सपीरियंस देगा फॉर श्योर। सो या जस्ट फॉर फर्स्ट ट्रिप, आई होप मैनी मोर विल डू टूगेदर समडे। 2000 years later. All right, everybody. आ गए थे वापस and then we had coffee and barbecue. और उसके बाद हम right after barbecue and everything, we went for night trail, जो कि थोड़ी लंबी होने वाली थी क्योंकि उसमें जो है आपको insects और रात को जो भी insects बहुत ज़्यादा active होते हैं, वैसे mostly insects जो है वो रात को active होते हैं, तो वो दिखाने के लिए वो night trail में लेकर जाते हैं around भगवान महावीर wildlife sanctuary के बफर जोन वाले एरिया में। बट एज आई एम वेरी स्केप्टिकल अबाउट इंसेक्ट्स, लाइक मुझे स्नेक से सबसे ज़्यादा डर लगता है, लाइक मेरा बिगेस्ट फोबिया है। सो दैट्स वाई आई स्ट्रांगली सेड नो कि मुझे वहाँ अंदर नहीं जाना है। आई जस्ट वॉन्टेड टू लाइक कि वॉक करेंगे मेन रोड पे एंड देन विल कम बैक। तो वो अभी जो है हम वहाँ से वापस आए हैं, बट एंड इट वॉज गुड फन। 20-25 मिनट्स का ही हमने किया मेन रोड पे ही, सो इट वॉज गुड। अभी जो है बैक इन रूम, मैं एक अच्छा सा कोल्ड शावर लूँगी क्योंकि काफ़ी आज स्वेटिंग हुआ, क्योंकि चल के गए थे सनसेट ट्रेल के लिए और मैंने कुछ ऐसे फन रील भी शूट की, तो या इट वॉज ऑल डे लाइक फन फील्ड पैक्ड डे था आज का। और ऐसा लग रहा है कि पता नहीं कितने टाइम से यहाँ पर रह रहे हैं, तो इट्स लाइक वेरी फुलफिलिंग, वेरी नाइस डे हियर इन नेचर्स नेस्ट गोवा। अभी के लिए शुभ रात्रि, कल सुबह आपसे बातें करेंगे, वार्तालाप करेंगे एंड या सी यू इन द मॉर्निंग द नेक्स्ट डे। सिक्योरिटी चेक इन हो चुका है। मैं टेंशन में थी कि मुझे 1.5 आवर लग जाएगा प्रॉपर्टी से एयरपोर्ट आने में, बट 1 घंटे में ही पहुंच गए। तो यही होता है, जब लेट हो रहा था सब कुछ लेट होता है, पर जब जल्दी हो जाता है सब कुछ जल्दी हो जाता है।
ओके एवरीबॉडी, सो यहाँ पर इस ब्लॉग को मैं एंड करना चाहती हूँ. दिस इज़ इट अबाउट माई गोवा, लाइक टू डेज गोवा ट्रिप, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग था, एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था. होप यू लाइक दिस वीडियो, होप यू लाइक द कॉन्सेप्ट, लाइक दिस ऑफ बीट गोवा, यू लाइक इट. एंड या अभी मैं एयरपोर्ट पे हूँ, मेरी अगली फ्लाइट जो है वो अहमदाबाद की है. एंड वेर एम आई गोइंग, आप लोगों को पता चल गया होगा अभी तक कि आई एम गोइंग टू रन ऑफ कच्छ फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम. आई मीन पहली बारी जा रही हूँ मैं, हूँ गुजरात से बिलोंग करती हूँ, बट रन ऑफ कच्छ अभी तक नहीं गई थी. तो दिस इज़ फॉर मी इट्स फर्स्ट टाइम एवर एंड आई एम ट्रैवलिंग, गोइंग टू बी ट्रैवलिंग विद इनक्रेडिबल इंडिया एंड गुजरात टूरिज्म. तो दिस इज़ लाइक फॉर मी ये बहुत ही बड़ी बात है एंड मैं उसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ. ऑल्सो बहुत सारे ब्लॉगर्स आ रहे हैं ऑल अराउंड इंडिया, अराउंड 100 ब्लॉगर्स आ रहे हैं. सो या सुपर एक्साइटेड, लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. आपको वो सारे वीडियोज़ जो है गुजरात के रन ऑफ कच्छ के नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोज़ में देखने को मिलेंगे. एंड टिल देन या डू लाइक द वीडियो, इफ यू डिड देन डू शेयर, सब्सक्राइब टू माई चैनल. विल सी यू.